Okay, students, assalamu alaikum. I formally welcome you all in my class. I have been waiting for all students to join, but unfortunately, very few students have joined so far. And we will be accepting the joining request as and when the students are available. As this is the first formal combined class of 2K20, we had met earlier to discuss some assignment issues during that online class, and that experience was very much nice and fascinating, but I hope this will also be helpful to you. And you know that the online classes are sometimes disturbing to the students, because it is against our routines. But we have to follow these procedures, and we will, inshallah, cover up all those things. One thing you should note all that although we are not in contact, in personal contact, but we will be available online to help you all in each and every issue. Okay. So anything which you require, any sort of help you require, we will be there to help you all. Okay, so let us start our discussion. You all know that we have covered 8 weeks, and now we have to start from the 9th week and the course plan which I have provided on the LMS. And I hope you all might have visited your LMS profile and seen what sort of the course material and the course outline I have placed over there. And if any student is facing issue accessing those course files or the course work or the schedule which I have provided, you can ask me and you can email me, or you can just send a message on WhatsApp. I will be replying you as and when I am available. Okay, let us discuss with today's class. I'm just sharing today's class, that is the factors of production. And I remember that some of the contents I discussed earlier regarding this topic, but I could not cover in the previous class. So we will be discussing it in detail today, inshallah. I hope you are seeing are you watching the screen, please? Yes, sir. Okay, that's great. Okay, the factors of production. First of all, we will have to define what is the production, okay? So production is a process in which we transform one set of inputs into another set of outputs. Say, for example, the process in which we convert raw materials into the products is called the production process, right? Say, for example, we process sugarcane, and we produce sugar out of that. It's a whole process in which this transformation takes place is called the production process. Okay, so transformation of one set of goods into another, or transformation of inputs into outputs, is called a production. Why we produce something? What is the basic motive of the production? Why we need to convert one set of goods into another set of goods? Why are we comfortable with only the raw material? Why we process it? Why we want to develop something out of something? Okay. So the major objective or major aim is to create a utility. Our utility, the definition of utility is anything which has an ability to satisfy the needs. Okay. So
or we can say that we have to create the goods or services that satisfy our needs, that satisfy our wants, that satisfy our objectives, our specifications. So we need something to meet our requirements. So that need satisfaction, that ability of a product to satisfy the need, is called a utility. So there are different forms of the utility we will be discussing. So any production process that ends up without creating a utility or without creating an additional value cannot be called a production process. Okay, so the transformation occurs in three ways. Number one is a form utility, number two is a place utility, and number three is a time utility. In the farm utility, the one set of goods is changed into another set of goods. So the farm, the shape has been changed. Say, for example, out of milk, we produce butter, okay? And we produce something else. Okay, the farm, the shape is changed. That is the farm utility. Place utility is when we transport something from somewhere to any other place. That is the place utility. Say, for example, you use the services of any courier service, and what do they do? They bring your parcels, they bring your goods which you have ordered online to your doorstep. So what their service is offering? Their service is offering the place utility. The thing which is available at Karachi is made available at Thatta or Makali through the services provided by one courier service. So this transformation, this change is called a place utility, because there is nothing changed, but the place of the product has been changed in order to satisfy the need of a customer who is sitting somewhere else. Okay, so that is basically the objective of the place utility. Any other thing? That is the time utility. What is that? Time utility. So the time utility, we use some cold storage, we use some warehouse facilities, and in which we have to just store the things so that we can use those things sometime later. Okay, so that's called time utility. Do you have any example of the time utility? Sir, please repeat this. Repeat about time utility. Okay. Yes, sir. So time utility is a process in which we have to store set of the products so that we can use it later on. Say, for example, we store fruits. We store some sort of grains. Okay. And those stored things are used later on when there is a need. So that is, we are providing the time utility. Okay. Okay. So there is a theory of production. We will discuss it. What is the theory of production? It has analysis of relationship between the cost and the volume of the output. It helps analysis of relationship between the cost and the volume of the output. So, it also provides the basis for the theory of demand of the firm for the productive sources. So what is the theory of production? Theory of production entails that we have what will be the impact of the cost when we want to produce more. Say, for example, if we incur the cost of producing one unit, say, for example, we incur the 100 rupees cost, okay? And what will be the cost when we want to produce 100 units? Can anybody tell me? If cost of producing one
unit of a product is rupees 100. So what will be the total cost when we produce 100 units? 1000, sir. Okay, 100 out of 100 multiply by 100. कितने हुए? 1 lakh. Anybody else? 100 out 100 multiplied by 100. 100. Anybody who can answer the question, he or she can answer. Yes, Arisha. Arisha, you have raised the hand, so you can answer the question. Zain Sadayo. I am not hearing you. Okay, when you multiply the 100 with 100, it becomes 10,000, I think, if I am not wrong in mathematics. Yes, sir, it's 10,000. It becomes 10,000, right? So. Yes, sir. Yes, 10,000. Zain Sadayo, I was just seeing your message. Okay. So when we have to sometime meet the demand. Demands of the product in the market, we have to see, we have to use this theory of production so that we can actually measure what sort of the cost will be incurred when we decrease or increase the production process, right? So there are okay, next is the factor of production. So any productive resource which is required to produce a given product are called the factors of production. So the factors of production are defined by Fraser as a group or the class of the original productive resources. A factor may be the specific, it means it can be used for the one purpose only, and it can also be versatile when there are several uses of a single single product or single thing. So any factor of production is a resource which is required to produce the different things. Okay, so there are basically four factors of production, right? One is the land, second is the labor, and third one is the capital, and fourth one is the enterprise or the entrepreneur. Okay. Yes, sir. Hello. Bye. Sorry for disturbance. So how many factors of production are there? There are four. Which one are there? Land, labor, capital, labor, and entrepreneur. Land, labor, capital, and entrepreneur. Okay, so how the land is a productive resource? Because it can be used in different ways, right? Yes, sir. So we have to define. We have to just see what is the meaning of land. What we mean by when we consider the land. So land is just not the soil or the piece of land which we have, but the land encompasses all the resources which are composed in the land. Right? The Marshall defined the materials and forces which nature gives freely for man's aid in the land and the water, in the air, in the light, and the heat. Everything which is provided to us through on this planet is covered by the definition of the land in economics term. Okay, so all the material, all the things which are provided by the nature to us. Say for example, what we get on the land, we not only we have the piece of the soil, but we have the water over it, and we have the water under the surface of the land, right? We throw
the purchase of the piece of the land, we are able to inhale some fresh air, and we something else is provided, that is the light, and another thing is heat, and there are also the minerals, and there are some other things which are also provided by the land. So all these things are the productive resources which are in the definition of the land. Okay, so whenever we term the land as an economic resource, we consider all other things also, not only the piece of the soil, right? Yes. Okay. Natural resources which yield an income and have an exchange value and are also useful. This may our meeting may end because of the 40 minutes time. After the 10 minutes, it will we will resume. Okay, automatically. So land is a natural resource and which has an ability to provide an income, and it has an exchange value. So what do you mean by the exchange value of the land, or exchange value of any resource? Exchange value means if we own a piece of land, we can rent out it and we can earn an income. Okay, we can sell it and we can offer someone, or we can develop something over it, and we can yield an income out of that. Okay, and land is also a useful thing, and it's scarce. So what do we mean by scarcity? Scarcity is a condition when there are a lot of uses of a particular resource, but we have limited resources. Okay. Sir, please repeat. What should I repeat? Scarcity. Yes, sir. The definition of scarcity. स्केसिटी डेफिनेशन ये है कि जब देखें, हम कहते हैं कि हमारे पास जो है वो रिसोर्सेज कम हैं और उसके क्या नाम है जो है वो यूजेस बहुत ज़्यादा हैं. से फॉर एग्जांपल, यू हैव अ पीस ऑफ लैंड. ओके, अब उस पीस ऑफ लैंड के लिए आपके पास जो ऑप्शन हैं, अल्टरनेटिव हैं इस्तेमाल के, वो बहुत ज़्यादा हैं. आप उसके ऊपर बिल्डिंग भी बनवा सकते हैं, आप उसके ऊपर और बहुत सी जो है वो चीज़ें कर सकते हैं, जो है वो इस हवाले से आप उसके जो है बहुत से अल्टरनेट यूजेज बना सकते हैं. उसके अलावा अगर आप देखें कि पैसा आपके पास है, सेफ आपके पास 10 मिलियन है, ठीक है, तो आप 10 मिलियन के से आप कहें जी बहुत ज़्यादा है, बेसिकली ऐसी बात नहीं है. उसके आपके पास बहुत से यूजेस हैं, बहुत से अल्टरनेटिव्स आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं. ठीक है, तो इस वजह से हम कहते हैं कि जो रिसोर्सेज हैं वो स्कैर्स हैं. इसकी वजह यह है कि उससे जो करस्पॉन्डिंग डिमांड्स हैं, उसकी जो करस्पॉन्डिंग जो अल्टरनेटिव यूजेज हैं वो बहुत ज़्यादा हैं. ठीक है, तो उस वजह से scarcity की जब हम definition करते हैं, या scarcity की हम बात करते हैं हाल से, तो हम फिर इस वजह से कहते हैं कि फिर आप इसको उसका optimal use करें, यानी आप उनको खबरदारी के साथ इस्तेमाल करें, ताकि आप उनको सबसे बेहतरीन alternative इस्तेमाल कर सकें. जी, उनको आप सबसे बेहतरीन alternative के अंदर use कर सकें. बात समझ आ रही है? देखें, मिसाल के तौर पर बहुत से alternatives हैं. हो सकता है कि आपके पास एक piece of land है, आप उसको अगर एग्रीकल्चर में इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो यकीनन आपको एग्रीकल्चर के अंदर भी कौन सा फसल में इस्तेमाल करना चाहते हैं, उस हर फसल के हिसाब से उसकी यील्ड जो है वो, या उसकी इनकम जो है वो डिफरेंट होगी. ठीक है, अगर आप उसी पीस ऑफ लैंड को आप समझें कि आप उसको करना चाहते हैं क्या नाम है, अगर उसके ऊपर कोई बिल्डिंग बनाकर आप उसको रेंट पर देना चाहते हैं, तो आपकी इनकम लेवल अलग होगी. अगर उसी को आप फार्म हाउस में तब्दील करना चाहते हैं लैंड को, तो उसकी इनकम की लेवल जो है वो अलग होगी. अगर आप उसी के ऊपर जो है कोई और चीज़ करना चाहते हैं, मिसाल के तौर पर आप उसको प्लाटिंग करके बेचना चाहते हैं, तो उसकी इनकम लेवल जो है वो अलग होगी. तो यानी आप एक पीस ऑफ लैंड आपके पास है, अब आप उसको यूटिलाइज करना चाहते हैं, और ये बहुत स्केर्स है, इसको आप बढ़ा नहीं सकते, इसको आप जो है इससे जितने भी अल्टरनेटिव हैं सारे अल्टरनेटिव को यूज़ नहीं कर सकते, आप इसमें से कोई एक या चंद अल्टरनेटिव यूज़ कर सकते हैं. तो इतने सारे अल्टरनेटिव बन जाते हैं, उसमें से आपने एक या दो अल्टरनेटिव यूज करने हैं, तो आपने वो यूज करने हैं जिनकी जो वैल्यू है वो ज्यादा है, जिनकी जो यील्ड है वो ज्यादा है, जिनकी जिनसे आपको ज्यादा इनकम मिल सकती है. तो इस वजह से हम कहते हैं जो ये जो रिसोर्सेज हैं वो बहुत स्कैर्स हैं. ठीक है, क्योंकि हमने उनको फिर केयरफुली यूज करना है, ताकि हम उससे ज्यादा
फायदा उठा सके। बात समझ आ रही है? अभी समझ में आ गई बात स्कर्सिटी की? जी सर। ओके वेल डन, शाबाश। तो लैंड की जो है ना कुछ पेक्यूलरिटीज है, यानी उसकी कुछ लिमिटेशंस भी हैं, ठीक है। लैंड जो है सबसे पहली बात यह है कि ये इट इज द नेचर्स गिफ्ट टू मैन, यानी इट इज मेड बाय द नेचर, इट इज नॉट मेड बाय द मैन, ठीक है। ऑल्दो देयर इज अ प्रोसेस नाउ कि सम पीपल आर कन्वर्टिंग सम पोर्शंस ऑफ ओशंस इनटू द लैंड, बट यू नो दैट दे आर नॉट क्रिएटिंग द सॉइल, दे आर जस्ट मतलब यूजिंग इट इन प्लेस यूटिलिटी। से फॉर एग्जाम्पल दे आर picking up some pieces of soil from somewhere and putting it in a piece of ocean or sea and then converting it into a piece of land, ठीक है। तो ये अगर इस तरह की चीज है, मगर आप देखें कोई जमीन का टुकड़ा आप खुद नहीं बना सकते, तो इंसान बना नहीं सकता। दिस इज द गिफ्ट फ्रॉम द नेचर, ओके। और कोई भी चीज हो आप खुद बना सकते हैं, मगर ये लैंड एक ऐसा रिसोर्स है जो कि हमें कुदरत की तरफ से मिला हुआ है, हम जो उसको बना नहीं सकते। दूसरा ये फिक्स्ड इन क्वांटिटी है, ठीक है, यानी फिक्स इस सेंस में है ओवरऑल अगर लैंड का जो ग्लोब का अगर है क्या नाम है जो इसका अमाउंट है वो फिक्स है, आप उसको मतलब बढ़ा नहीं सकते, ठीक है, इसको आप मतलब ज्यादा नहीं कर सकते। एंड हैज नो सप्लाई प्राइस। सप्लाई प्राइस से मुराद ये है कि अगर आप कहेंगे कि इसकी डिमांड ज्यादा हो तो उसकी जो है वो सप्लाई आप बढ़ा दें। बात समझ आ रही है? जिस तरह आम होता है ना कि जो लॉ ऑफ डिमांड हमने पढ़ा था कि जब प्राइस ज्यादा होगी तो उसकी डिमांड जो है क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ऐसे ही है ना? ऐसे ही ना? हेलो स्टूडेंट। जी सर, ऐसे ही ऐसे ही है, ठीक है। जब कोई भी चीज है उसकी प्राइस ज्यादा होगी तो उसकी डिमांड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो इस वजह से जो है ये, मगर सप्लाई में क्या है, सप्लाई में ये है कि अगर जो है वो इफ कंज्यूमर्स आर परचेजर्स आर विलिंग टू पे मोर एंड देन प्रोड्यूसर्स आर ओनर्स ऑफ अ पर्टिकुलर रिसोर्स विल बी विलिंग टू प्रोवाइड आर टू सप्लाई मोर, है ना। तो आप ये इस तरह की चीज है कि अगर उनको सप्लायर्स को और प्रोड्यूसर्स को किसी चीज के ऊपर जो है वो ज्यादा उसके इनकम मिल रही है तो वो चीज ज्यादा सप्लाई कर रहे होंगे, ऐसा ही है। अभी आप देखें मास्क जो है वो इस वक्त जो है मास्क के लिए लोग जो है वो जो कि 3 रुपए का मास्क था उसके लिए 30 रुपए देने के लिए तैयार हैं। तो आप देखें कि हर बंदा मास्क बना रहा है, हर बंदा सैनिटाइजर बना रहा है, उसकी सप्लाई जो है वो क्या है बढ़ जाती है, क्योंकि लोगों को पता है कि मार्केट में जो है वो पोटेंशियल इतना है कि पीपल आर विलिंग टू पे मोर फॉर अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट, सो द सप्लाई उसकी इंक्रीज हो जाती है, सही है। अब लैंड की जितनी भी डिमांड बढ़ जाए इसकी सप्लाई नहीं बढ़ सकती, प्राइस बढ़ सकती है इसकी सप्लाई नहीं बढ़ सकती। मिसाल के तौर पर यही वजह है कि आप देखें कि स्टेट की जो प्राइसेस है वो बढ़ जाती है। प्राइसेस क्यों बढ़ जाती हैं, इसकी सप्लाई नहीं बढ़ती, सप्लाई इसकी सेम रहती है, क्वांटिटी इसकी सेम रहती है, डिमांड जैसे ही बढ़ती है तो उसकी जो प्राइसेस जो है वो क्या हो जाती है, डेवलप हो जाती है। आप मकली के प्लाट्स को देखें जो पहले किसी को 10,000 में मिलता था, अब वो जो है 10 लाख में भी नहीं मिलता। उसकी रीजन ये है कि यहाँ जितना भी हो जाए ये जो मकली का जो सोसाइटी है और इसके इलाके का जितनी जमीन है इसको कोई बंदा बढ़ा तो नहीं सकता, यही जमीन है जिसने बिकना है। तो जैसे ही इसकी डिमांड वाले लोग ज्यादा हो जाएंगे इसकी प्राइस बढ़ जाएगी, इसकी सप्लाई नहीं बढ़ेगी। हालांकि होता यह है कि जब सप्लाई बढ़ जाएगी तो फिर जो है वो आपको पता है उसकी प्राइसिस के ऊपर और डिमांड के ऊपर जो है वो भी फर्क पड़ जाता है ना, क्योंकि आप देखें कि अगर ग्लोबल इन्वायरमेंट में हम देखते हैं कि जब टमाटर की हमारे यहाँ शॉर्टेज हो गई यानी सप्लाई कम हो गई और डिमांड ज़्यादा हो गई तो टमाटर की कीमत क्या हो जाएगी, बढ़ गई, सही है। तो फिर जब टमाटर हमने इंडिया से मंगवाया, टमाटर हमने जो है वो दूसरे मुल्कों से मंगवाया तो यानी उसकी सप्लाई वो दूसरी जगहों से ज़्यादा आ गई, तो फिर जब सप्लाई ज़्यादा आ गई उसके मुकाबले में डिमांड जो है वो मतलब है कि डिमांड तो सेम रही मगर सप्लाई ज़्यादा हो गई तो फिर उसके ऊपर भी प्राइसिस के ऊपर जो क्या हो गया, फ़र्क आ गया। मगर यहाँ ऐसी चीज़ नहीं है, यहाँ डिमांड बढ़ेगी सप्लाई नहीं बढ़ेगी, उसकी वजह ये होगी फिर क्या होगा कि उसकी प्राइसेस जो शूट ही करती जाएंगी, प्राइसेस में कभी भी जो है वो उतार नहीं आएगा। तो यही बात है कि लैंड जो है वो एक ऐसा रिसोर्स है जिसकी सप्लाई आप बढ़ा नहीं सकते। बात समझ में आ गई ये पॉइंट? जी सर। जी सर। ओके, उसके बाद लैंड इज अ परमानेंट थिंग,
जमीन जो है वो परमानेंट है, पेरिशेबल नहीं है। कोई भी ऐसा रिसोर्स है जो कि जिसकी जो है ना वो हर रिसोर्स जो है वो पेरिशेबल होता है, उसकी हम अकाउंटिंग में भी वो करते हैं क्या नाम है डेप्रिसिएशन करते हैं। लैंड की डेप्रिसिएशन नहीं होती, लैंड डेप्रिसिएट नहीं होती, लैंड खत्म नहीं होती। जमीन जो है वो आप देखेंगे यहाँ पे जमीन जो है वो खत्म हो जाए वो ऐसा नहीं है। हालांकि मतलब ये इकोनॉमिक टर्म है, अगर सोशल और पॉलिटिकल और क्लाइमेटिक टर्म में देखें तो लैंड जो है वो उसकी तादाद सुकड़ती है। मिसाल के तौर पर हम देखें क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो सी इरोजन और उसकी वजह से जो है वो जमीन की तादाद यकीनन कम हो गई है। बाद अवकात हम देखें कि हमारे यहाँ बहुत सी जो है जमीनें हजारों एकड़ जमीन जो है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लेट अस रिज्यूम अवर लेक्चर। So we have been discussing that the land is a permanent thing, okay? So land permanent कैसे है? Land permanent ऐसे है कि हम उसको जो है वो ख़त्म नहीं कर सकते और हम उसको कंज्यूम नहीं कर सकते, वो उस पेरिशेबल नहीं है, ख़त्म होने वाली चीज़ नहीं है और उसकी डेप्रिसिएशन नहीं है, ठीक है? और जो भी रिसोर्स हैं वो डेप्रिसिएट होते हैं और ख़त्म भी हो जाते हैं। एक लाइफ होती है उनकी, एक टाइमिंग होती है, जबकि लैंड जो है वो एक ऐसा वेरिएबल है जो कि हमेशा क्या नाम है वो है परमानेंट रहता है, सही है। नेक्स्ट जो है वो केजी, इट इज एन ओरिजिनल एंड इनडिस्ट्रक्टेबल, ठीक है। रिकार्डो ने इसकी डेफिनेशन दी कि लैंड जो है वो ओरिजिनल है, यानी इट इज एज इट हैज बीन प्रोवाइडेड बाय द नेचर, ठीक है। यानी इसको तबाह भी नहीं किया जा सकता, इसको खराब भी नहीं किया जा सकता और इसकी लैक, इसकी मोबिलिटी नहीं है ज्योग्राफिकल सेंस में, ये इसकी मोबिलिटी नहीं है। यानी हम ये नहीं कह सकते कि मिसाल के तौर पर सिंध की ज़मीन जो है वो जरखेज है तो हम इसको यहाँ से उठाकर हम जो है वो बलूचिस्तान के पहाड़ों पर ले जाएँ या कहीं और ले जाएँ या किसी और जगह पर ले जाएँ, ऐसा हम नहीं कर सकते। इसकी मोबिलिटी जो है ज्योग्राफिकल सेंस में नहीं है। यानी हम ये कह सकते हैं कि जिस तरह हमने पहले बात की थी कि इसकी जो है वो प्लेस यूटिलिटी इसकी क्रिएट नहीं की जा सकती, यानी हम इसको एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं करा सकते, ठीक है। हर प्रोडक्ट जो है वो एक जगह से दूसरी जगह मूव हो जाती है, लैंड एक ऐसा प्रोडक्ट है जो एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं हो सकता। और एक और चीज़ जो है वो है इन्फिनिट वेरिएशन इन द डिग्री ऑफ फर्टिलिटी, यानी लैंड जो है वो वेरी करती है विद रिगार्ड टू द फर्टिलिटी, ठीक है। फर्टिलिटी कहते हैं जखेजी को, यानी एक जमीन का पीस, जमीन टू पीसीस ऑफ लैंड कैन नॉट बी अलाइक इन टर्म्स ऑफ इट्स फर्टिलिटी, यानी जखेजी के हिसाब से जमीन के जो दो मुख्तलिफ टुकड़े हैं वो एक जैसे नहीं हो सकते और वो डिफरेंट हैं। इसकी इनकी अपनी जो है वो एक डिफरेंस है जो कि ये कायम रखते हैं और ये भी एक इनकी पेकुलरिटी है, ठीक है। यानी आप यही वजह है एक जगह पे जो चीज़ें उगती हैं काश्त होती हैं वो दूसरी जगह पे वो शायद उस लेवल की या उस क्वालिटी की डेवलप नहीं हो पाती, ठीक है। और ये हो गया लैंड का। और जो सेकेंड फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है वो है लेबर, ठीक है। लेबर क्या है? एनी वर्क डन फॉर द मॉनिटरी बेनिफिट। लेबर की डेफिनेशन ये है कि ऐसा हर वो काम जो आप किसी मॉनेटरी बेनिफिट से करते हैं वो लेबर की डेफिनेशन में आ जाता है, ठीक है। और मार्शल ने इसकी डेफिनेशन यू की कि एनी एग्जर्शन ऑफ द माइंड और अ बॉडी अंडरगोन पार्टली और होली विद अ व्यू टू सम गुड अदर देन द प्लेयर ड्राइव डायरेक्टली फ्रॉम वर्क इज कॉल्ड लेबर, ठीक है। यानी कोई भी ऐसा काम जो आप जहन से करते हैं या आप अपनी जो फिजिकल एबिलिटीज को यूज करते हुए करते हैं या आप मेंटल एबिलिटीज को यूज करते हुए कहते हैं कि जिसका कोई भी हिस्सा जो है वो किसी भी वजह से आप जो है वो उसके यानी कि उसके मॉनेटरी बेनिफिट्स की वजह से करते हैं, ठीक है। और यानी आप किसी बेनिफिट की खातर करते हैं, अपनी प्लेयर अपनी मर्जी की खातर नहीं करते, तो वो उसको हम लेबर कहते हैं। यानी कि देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन अ लेबर एंड अ हॉबी। हॉबी क्या है? हम उसमें काम करते हैं मगर वो काम हम अपने खुशी से करते हैं। यानी कोई फोटोग्राफर है वो जस्ट फोटो खींचता है और वो फोटो आगे अपने कमरे में लगाता है या वो सोशल मीडिया पे शेयर करता है, ठीक है, उसको वो खुशी मिलती है, उन फोटोज को वो बेचता नहीं है और उसके कोई मॉनिटरी बेनिफिट नहीं ले रहा,
तो वो लेबर नहीं है, वो एक हॉबी है, ठीक है, कोई पेंटर है या कोई इस तरह की चीज है। मगर वही काम अगर आप मॉनेटरी बेनिफिट से करते हैं तो वो आपका एक लेबर है जिससे आप कोई अर्निंग कर रहे हैं, ठीक है। तो ये डेफिनेशन होगी लेबर की। और इसी वजह से क्या है कि हर वो सारे लोग जो इस इन किस्म के कामों में जो है वो इन्वॉल्व हैं, यानी कि अपनी फिजिकल मेंटल एबिलिटीज को इस्तेमाल करते हैं ताकि उनके मुकाबले में उन्हें पेमेंट मिले, रेंट मिले, या उन्हें जो है वो वेजेस मिले, या उन्हें इन किस्म की जो है वो बेनिफिट्स मिले, तो उसको हम जो है लेबर की कैटेगरी में ले आते हैं। अगेन जिस तरह लैंड की कुछ पेक्यूलरिटीज थी, लिमिटेशन थी, तो लेबर की भी लिमिटेशंस हैं। लेबर की लिमिटेशन क्या है? लेबर इज इनसेपरेबल फ्रॉम द लेबरर हिमसेल्फ, यानी लेबर को आप उस बंदे से जो कि वो लेबर प्रोवाइड कर रहा है उसे सेपरेट नहीं कर सकते, ठीक है। यानी उस बंदा जो है वो पहले वो मौजूद होगा जो कि वो अपना जो स्किल्स हैं, अपना लेबर है वो प्रोवाइड करेगा, ठीक है। उसको आप सेपरेट नहीं कर सकते, उससे उसको अलग नहीं कर सकते, ठीक है। एक चीज ये हो गई। दूसरी बात ये है कि लेबर हैज टू सेल हिज लेबर इन पर्सन, यानी उस लेबर जो है, सर्विसेज जो है, वो उस बंदे ने खुद इन पर्सन प्रोवाइड करनी होती है, ठीक है। ये ऐसा नहीं होता कि वो लेबर किसी का हो और वो किसी और बंदे से या किसी और जरिए से वो प्रोवाइड करे, ऐसा नहीं होता, ठीक है। लेबर जो है वो हमेशा उसमें वो बंदा जो है ऑन ग्राउंड जो है वो मौजूद रहता है और वो चीजें प्रोवाइड करता है। उसके बाद लेबर डज नॉट लास्ट, इट इज अ पेरिशेबल। यस, लेबर जो है वो इसकी भी मोबिलिटी या ट्रांसफरबिलिटी नहीं है, ठीक है, वो भी पेरिशेबल है, वो खत्म हो जाता है। यानी आप अगर कोई सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं तो जैसे ही वो बंदा जो है वो अपने काम को खत्म करता है तो वो सर्विसेज उसके साथ ही खत्म हो जाती है, ठीक है। और ही हैज नो एनी रिजर्व प्राइस, यानी उसको आप कोई रिजर्व प्राइस नहीं कर सकते, उसकी नहीं है। यानी आप उसको उस लेबर को जिस तरह हम कोई और प्रोडक्ट्स हैं या कोई और चीजें हैं उनको हम स्टोर कर लेते हैं, तो लेबर को आप स्टोर नहीं कर सकते। यानी जो टाइम आपका ज़ाया हो गया वो आपका ज़ाया हो गया। यानी हम कहें कि जी अभी हम जो है वो कुछ काम करते हैं और वो काम जो है वो अगली बार काम आएगा, ऐसा नहीं होता, ठीक है। आपने जिस वक्त भी जो है वो कोई काम आपने मेहनत करनी है तो वो मेहनत उसी वक्त ही आप कर सकते हैं, और जो टाइम आपका है वो गुजर गया उसको आप दोबारा यूटिलाइज नहीं कर सकते। यानी उसकी कोई रिजर्व आप नहीं कर सकते, उसको आप कोई जो है वो स्टोर नहीं कर सकते, ठीक है। और लेबर हैज वेरी वीक बार्गेनिंग पावर, ठीक है। ये एक सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि लेबर जो है वो उसके लिए बार्गेनिंग पावर बहुत जो है वो बार्गेनिंग पावर किसको कहते हैं कि जिसके तहत जैसे मार्केट के अंदर जो है वो हम बार्गेन करते हैं लोगों के साथ कि जी हम कहें जी कि हमारे पास जो है क्या नाम है कि आप हमें ज्यादा पैसे दें तो ही हम वो आपको प्रोवाइड चीजें कर सकते हैं, अगर नहीं तो नहीं कर सकते, ठीक है। लेबर के इसलिए बार्गेनिंग पावर उसकी वीक है कि लेबर यानी आम जो मजदूरी है या आम जो काम है या जो लो लेवल के स्किल लेवल के जो काम है, इस तरह के और लोग बहुत से मौजूद होते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप एक एम्प्लॉय को निकाल लेते हैं तो उसके लिए 10 एम्प्लॉयज और मौजूद होते हैं, ठीक है। तो इस वजह से ये हालांकि इसमें कुछ पेक्यूलरिटीज हैं, मतलब इसमें कोई एक्सेप्शन इस रूल पे अंदर हैं, मगर यह है ओवरऑल हम देखें कि अगर हम एक बंदे को निकालते हैं तो उसके लिए और बहुत से लोग जो है वो काम करने के लिए मौजूद होते हैं। इस वजह से लेबर जो है वो बुनियादी तौर पर उसके पास जो बार्गेनिंग पावर है वो कम होती है। सप्लाई ऑफ लेबर कैन नॉट बी इंक्रीज्ड और रिड्यूस्ड, यकीनन इसकी भी जो है सप्लाई उसको आप इंक्रीज या रिड्यूस नहीं कर सकते, क्योंकि एक बंदा जो है उसकी एक कैपेसिटी है काम करने की, उससे न वो ज्यादा काम जो है वो नहीं कर सकता, ठीक है। कुछ ऐसे भी फैक्टर्स हैं जो कि लेबर के ऊपर जो है वो असरअंदाज होते हैं, जिस तरीके से रेशियल क्वालिटीज हैं, रेशियल क्वालिटीज में रेस के हवाले से भी उसके ऊपर जो है वो इम्पेक्ट पड़ता है। मिसाल के तौर पर कुछ रेसेस ऐसे हैं जिनके बारे में ये समझा जाता है कि ये बहुत ज़्यादा मेहनती हैं और बहुत ज़्यादा जो है वो इनोवेटिव हैं या बहुत ज़्यादा वो फिजिकल काम करने के अहल होते हैं और कुछ लोग नहीं होते, ठीक है। और दूसरी बात यह है क्लाइमेट फैक्टर्स जो हैं वो भी लोगों के जो है वो वर्किंग पैटर्न्स पर असरअंदाज होते हैं। जिस तरह आमतौर पर कहा जाता है कि जो कूल एनवायरनमेंट में लोग रहते हैं और कूल एटमॉस्फेयर में या कूल क्लाइमेट में जो रहते हैं वो लोग जो है वो ज़्यादा हार्ड वर्कर होते हैं, वो ज़्यादा वो काम कर सकते हैं, ज़्यादा एनर्जी के साथ काम कर सकते हैं।
बनिस्बत उन लोगों के जो गर्म इलाकों में रहते हैं। ठीक है, दूसरा एजुकेशन जो है वो भी उनके पर असर अंदाज होती है। एजुकेशन जो है लोगों की उनकी काम के ऊपर असर अंदाज होती है, यानी कि आप देखें कि मुख्तलिफ किस्म के लोगों को एजुकेशन के हिसाब से मुख्तलिफ किस्म की फैसिलिटीज जो है वो मयसर होती हैं। ठीक है, तो एजुकेशन भी मॉडरेट करती है लेबर और उसकी एफिशिएंसी के ऊपर, यानी जो हाईली एजुकेटेड लोग होते हैं वो शायद ज़्यादा एफिशिएंटली काम कर सकते हैं, और जो कम एजुकेटेड लोग होते हैं वो उतना ज़्यादा एफिशिएंसी के साथ जो है वो काम नहीं कर सकते। ठीक है, यानी कि लेबर के अंदर जो है, लोगों के अंदर जो है वो एजुकेशन का डिफरेंस भी होता है। उसके अलावा पर्सनल क्वालिटीज जो है वो भी जो है वो असरअंदाज होती हैं बंदे के वर्किंग पैटर्न्स पर। मिसाल के तौर पर पर्सनैलिटी के फैक्टर्स हैं, कुछ लोग जो हैं वो मुख्तलिफ पर्सनैलिटीज के, कुछ पर्सनैलिटीज ऐसी होती हैं कि मिसाल के तौर पर एक बंदा जो है पर्सनैलिटी के वाइज जो है वो आप समझें कि सोशेबल है। ठीक है, और या जो है वो एक्स्ट्रावर्ट है। जो एक्स्ट्रावर्ट लोग होते हैं वो सोशेबल ज़्यादा होते हैं, और वो ज़्यादा सोशल स्किल्स से रिलेटेड जो काम है वो ज़्यादा कर सकते होते हैं। ठीक है, जो इंट्रोवर्ट लोग हैं वो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स पे इतना हाई नहीं होते, और वो लीडरशिप रोल्स पे इतना बेहतर जो है वो परफॉर्म नहीं कर पाते होते। ठीक है, तो या इमोशनल स्टेबिलिटी जो है वो भी असरदार होती है लोगों की लीडरशिप क्वालिटीज़ के ऊपर, या लोगों के जो है वो इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन और रिलेशनशिप्स के ऊपर। ठीक है, तो कहने का मकसद ये हुआ कि जो पर्सनल क्वालिटीज हैं या बंदे के जो पर्सनैलिटी के फैक्टर्स हैं वो भी असरअंदाज जो है वो होते हैं। उसके बाद इंडस्ट्रियल एंड ऑर्गेनाइजेशन इक्विपमेंट, यानी बंदा कितना भी काबिल हो, बंदा कितना भी जो है वो जहीन हो, मगर जिस किस्म का एनवायरनमेंट उसको मयसर होता है, उसकी जो एफिशिएंसी है उस एनवायरनमेंट से जो है वो मुतासर होती है। ठीक है, यानी जो कॉन्टेक्स्ट उसको मयसर होता है, यानी जो इक्विपमेंट उसको मयसर होता है, जो इंडस्ट्रियल एनवायरनमेंट उसको मयसर होता है, वो जो है वो असरअंदाज होता है। ठीक है, उसकी उसके सिस्टम पे और उसकी एफिशिएंसी के ऊपर। ये बात यहाँ तक समझ में आ रही है? ऐसा है कि अगर कोई बंदा इस दौरान जो है वो बात कर सकता है तो वो अपने माइक को जो है वो अनम्यूट कर सकता है। ठीक है, मैं बाज़ूकात अनम्यूट कर देता होता हूँ, और बाज़ूकात जो है वो मैंने सबको म्यूट किया होता है। उसकी वजह यह है कि लोगों का जो बैकग्राउंड की इन्फॉर्मेशन है वो बाज़ूकात डिस्टर्ब ना करे। ठीक है, तो अगर किसी को कोई सवाल है बीच में तो वो पूछ भी सकता है वैसे, हालांकि आखिर में भी हम क्वेश्चन आंसर सेशन जो है वो रखेंगे। जी, नेक्स्ट जो है फैक्टर्स दैट डिटरमिन द एफिशिएंसी ऑफ द लेबर, हम पहले भी बात कर रहे थे। कुछ फैक्ट्री एनवायरनमेंट, यानी किस तरह का एनवायरनमेंट आपको फैक्ट्री के अंदर मयसर है। मिसाल के तौर पर अगर आप देखें कि फैक्ट्री में नॉइज लेवल कैसा है, लाइट लेवल कैसा है, और फैक्ट्री के अंदर हीट का लेवल कैसा है, और वहाँ का जो एनवायरनमेंट है इंटरपर्सनल एनवायरनमेंट, यानी लीडर और मेंबर्स के दरमियान में जिस तरह के लिंकेजेस हैं वो किस तरह है, सपोर्ट मैकेनिज्म कितना है, ये सारे जो हैं वो हमारी लोगों की एफिशिएंसी के ऊपर असरअंदाज होते हैं। ठीक है, अगर कहीं ऐसा एनवायरनमेंट है जहाँ पे बंदा अपने आप को साइकोलॉजिकली सेफ समझता है, जहाँ बंदा अपने आप को मेंटली जो है वो सेफ समझता है, तो वहाँ वो ज़्यादा मोटिवेशन के साथ काम कर सकता है, वहाँ वो ज़्यादा बेहतर तरीके से काम कर सकता है। ठीक है, और अगर ऐसा एनवायरनमेंट है जहाँ हीट ज़्यादा है, और ऐसा एनवायरनमेंट है जहाँ शोर ज़्यादा है, तो वो भी उसकी एफिशिएंसी के ऊपर ओवरऑल जो है वो असरअंदाज होता है। ठीक है, तो आप समझें कि ये मॉडरेटर हैं, यानी कि ये वो फैक्टर्स हैं जो कि बाउंड्री कंडीशंस हैं, जो कि लोगों के काम के ऊपर जो है वो असरअंदाज होते हैं। यानी वो आप देखें, एक बंदा वजह ने सही से काम नहीं किया, वजह ये थी कि वहाँ पर हीट ज़्यादा थी, वजह ये थी कि वहाँ पे जो है वो शोर ज़्यादा था, हालांकि वो बंदा काबिल है, हालांकि उस बंदे में उस किस्म की सलाहियत मौजूद है, मगर एक एनवायरनमेंट जिसके अंदर वो काम कर रहा है वहाँ डिस्टर्बेंस इतनी है कि वो काम सही से नहीं कर पाता। ठीक है, तो हम जो है वो कह सकते हैं कि ये उस बंदे की गलती नहीं है, मगर इसके ऊपर वो एनवायरनमेंट का जो है वो असर हुआ है। ठीक है,
उसके बाद फेयर एंड प्रॉम्प्ट पेमेंट्स, यानी यकीनन जो लिंकेजेस हैं लेबर की, जो हमने बेसिक जो डेफिनेशन दी वो क्या है कि पीपल ऑफर देयर सर्विसेज फॉर द सेक ऑफ मनी, फॉर द सेक ऑफ यू नो के सम सॉर्ट ऑफ गुड, ओके। और ये एक हम कहते हैं कि कंपनसेशन का एक रोल है, ठीक है, या हम कहते हैं कि इसमें एक कंसिडरेशन होती है, यानी मैं अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करूं और आप मुझे पे करें, ठीक है। एक बंदा अपना अपना एक टेक्निकल स्किल्स प्रोवाइड करता है और आप उसको पेमेंट करते हैं, ये कंसिडरेशन है, ये एक्सचेंज रिलेशनशिप है, ठीक है। मोर यू विल पे, मोर ही और शी विल बी प्रोवाइडिंग यू द सपोर्ट्स या प्रोवाइडिंग यू द सर्विसेज, राइट। तो और उसमें दो चीजें होती है, एक फेयरनेस की और प्रॉम्प्टनेस की। फेयरनेस में क्या है, ये एक इक्विटी थ्योरी हम यूज करते हैं, तो उसमें ये कि आप चेक करते हैं कि आया लोग जो हैं, पीपल इंगेज इन कंपेयरिंग देयर इनपुट विद द आउटपुट, ठीक है। यानी कि मैं जितने इनपुट दे रहा हूँ उसके मुकाबले मुझे आउटपुट क्या मिल रहा है, मैं मेहनत कितनी कर रहा हूँ मुझे उसका अजर कितना मिल रहा है। अगर मुझे मेरी मेहनत ज्यादा है और उसका अजर जो मुझे मिल रहा है वो कम है, तो फिर मैं मेरे अंदर जो अनफेयरनेस की जो है वो आ जाएगी परसेप्शन, तो ये भी मेरी जो है एफिशिएंसी के ऊपर असर डाल होगी। तो हम कहते हैं कि कुछ फैक्टर्स ऐसे हैं, ऑर्गेनाइजेशन फैक्टर, जिसमें एक फेयरनेस इन पेमेंट्स, फेयरनेस इन कंपनसेशन, ये भी एक इतना ही अहम जो है वो किरदार अदा करता है, मॉडरेट करता है इस रिलेशनशिप को, ठीक है। तो ये भी एक चीज है जो असर अंदाज होती है हमारी एफिशिएंसी के ऊपर, यानी कि द लेबर हु इज पेड प्रॉम्प्टली एंड मोस्ट फेयरली विल बी वर्किंग विद हायर लेवल ऑफ इफेक्टिवनेस एंड एफिशिएंसी, राइट। उसके बाद वर्किंग आवर्स, ये भी असर अंदाज होते हैं। यस, वर्किंग आवर्स से मुराद क्या है, आप लोगों से कितना काम ले सकते हैं। देखें, हमारी जो एफिशिएंसी है वो जो है वो एक लेवल ऑफ तक जो है वो बेहतर होती है, उसके बाद क्या होती है, डाउनवर्ड आना शुरू हो जाती है। वर्किंग आवर्स में टोटल ड्यूरेशन ऑफ वर्क भी आ सकता है और टाइमिंग ऑफ द वर्क, ये भी एक जो है वो बाद का संदर्भ होती है। बाद का ये होता है कि वो कहते हैं जी कि मॉर्निंग के टाइम पे बंदे की एनर्जी लेवल ज्यादा होता है, वहां वो उस वक्त जो है वो ज्यादा बेहतर तरीके से काम कर सकता है, ठीक है, बनिस्बत इवनिंग के या रात के आखिरी जो पहर होते हैं उसमें भी लोगों का एनर्जी लेवल कम होता है, तो उस वक्त बंदे की एफिशिएंसी इतनी ज्यादा नहीं होती। आप देखेंगे रात के वक्त आप किसी भी जगह पे जाएं, वहाँ जो गार्ड्स खड़े होते हैं या जो लोग रात के वक्त काम कर रहे होते हैं वो उतने ज्यादा एक्टिव एंड अलर्ट नहीं होते जितना कि बंदे जो मॉर्निंग में काम कर रहे होते हैं या दिन के वक्त काम कर रहे होते हैं। हालांकि बाज़ूकात जो है और 8 घंटे का एक वर्किंग जो है नॉर्मली एक दिन में 24 आवर्स में ये रखा हुआ है, 8 आवर्स तक जो है वो एक बंदा बेहतर तरीके से काम कर सकता है। 8 आवर्स से ज्यादा जो है वो काम करना उसकी एफिशिएंसी और उसकी जो मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ के लिए खतरनाक हो सकता है। तो वर्किंग आवर्स जो है वो भी असरअंदाज जो है वो होते हैं लेबर की एफिशिएंसी के ऊपर और उसके इफेक्टिवनेस के ऊपर। और ऑर्गेनाइजेशन, यस, ऑर्गेनाइजेशन से क्या मुराद है कि काम जो है वो एक इदारे के अंदर किस तरीके से मैनेज हुआ है, किस तरीके से काम डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, काम जो है वो किस तरीके से लोगों को जो है वो शेयर हुआ हुआ है और किस तरीके से जो है वो उसके अंदर चैनल बने हुए हैं, ठीक है, यानी काम किस तरह डिस्ट्रीब्यूट हुआ हुआ है, रोल किस तरीके से क्लैरिफाई हुए हुए हैं, आइडेंटिफाई हुए हुए हैं, जॉब डिस्क्रिप्शन किस तरीके से डेवलप हुई हुई है, ठीक है, और जो चेन ऑफ कमांड है वो किस तरीके से डेवलप हुई है, तो ये भी असरअंदाज होता है लेबर के ऊपर, ठीक है। यानी अगर आप हम देखें कि एक ऐसा इदारा जहाँ पे कोई पता नहीं है कि इस काम का इंचार्ज कौन है और इसका जिम्मेदार कौन है और इसका मैनेजर कौन है, इसको कंट्रोल किसने करना है, इसे पूछने किसने है, ऑडिट किसने करना है, और तो वो वहां पे जो है वो काम जो है वो बेहतर तरीके से नहीं होगा। वो कहते हैं ना, वर्क ऑफ एवरीबॉडी इज वर्क ऑफ नोबॉडी, ठीक है। तो अगर एक ऐसी सिचुएशन है जहाँ पे एक सिस्टम डेवलप हुआ हुआ है, जहाँ पे हर बंदे को पता है उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, उसके क्या रोल है, उसके क्या राइट्स है, और उसे उसने किससे पूछना है और उसने किसको जवाबदेह होना है, अगर इस किस्म का सिस्टम मौजूद है तो वहां पर लोग बेहतर तरीके से काम कर सकते हैं, ठीक है। और अगर इस किस्म का सिस्टम मौजूद नहीं है तो यकीनन लोग जो है वो वहां पे काम अपना नहीं कर पाते, ठीक है, एक चीज ये हो गई। उसके बाद सोशल एंड पॉलिटिकल फैक्टर्स जो है वो असरअंदाज, ठीक है,
ठीक है, सोशल फैक्टर्स और पॉलिटिकल फैक्टर्स का असर अंदाज होना, वो यूं है कि देखें पॉलिटिकल फैक्टर्स में मुराद ये है कि पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट कैसी है, लीगल एनवायरनमेंट कैसा है, और उस तरह की जो चीज़ें हैं वो कैसी हैं, कि लोग काम को किस तरह जो है वो बेहतर तरीके से समझते हैं, काम की नोयत क्या है, ये सारी चीज़ें जो है वो उस पर बस अंदाज होती हैं। एक कॉन्सेप्ट लेबर के अंदर हम डिस्कस करते हैं डिवीजन ऑफ लेबर, यानी लेबर जो है वो उसमें एक आदम स्मिथ ने बेसिकली एक कॉन्सेप्ट दिया था अपनी एक किताब में कि डिवीजन ऑफ लेबर का, कि जी कोई काम अगर आप कर रहे हैं तो वो काम जो है उसके हर काम करने के लिए मुख्तलिफ उसके जो है उसको हम काम को मुख्तलिफ फेजेस में डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है, और या उसके जो एक सिक्वेंस होता है इस प्रोसेस का, उस प्रोसेस के सिक्वेंस को के मुख्तलिफ हम पोर्शंस बना सकते हैं, ठीक है, उस पोर्शन के अंदर हम उसको डेवलप कर सकते हैं, मतलब डिवाइड कर सकते हैं, और फिर हर पोर्शन का, हर जो सिस्टम का हम अलग से एक स्पेशलिस्ट क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक काम है डिवीजन ऑफ लेबर का, क्योंकि अगर व्हेन यू आर मेकिंग एन आर्टिकल इट इज स्प्लिट इनटू सेवरल प्रोसेसेस एंड ईच प्रोसेस इंटरेस्टेड टू अ सेपरेट सेट ऑफ वर्कर्स, इट इज कॉल्ड डिवीजन ऑफ लेबर। तो उसकी एग्जाम्पल यू है कि अगर मिसाल के तौर पर आप एक जो है क्या नाम है कोई कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे हैं तो उसमें भी आप डिवाइड कर सकते हैं काम, ठीक है, और मुख्तलिफ किस्म के पोर्शंस होते हैं उस काम को आप मुख्तलिफ जो है हिसाब से जो है वो डिवाइड कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर जो है यहाँ पे हम देखें कि जो डिवीजन है वो सिंपल भी हो सकती है, कॉम्प्लेक्स भी हो सकती है, और टेरिटोरियल भी हो सकती है। सिंपल यूँ है कि हमने हमारी सोसाइटी में मुख्तलिफ किस्म के ऑक्यूपेशन बने हुए हैं, और जिस तरह कोई कारपेंटर है, कोई प्लम्बर है, और कोई इस तरह का जो है वो मतलब काम बने हुए, ये एक सिंपल किस्म की ऑक्यूपेशनल जो है वो डिवीजन ऑफ लेबर है, ठीक है। मगर कॉम्प्लेक्स क्या है, उस एक ही ऑक्यूपेशन को हमने मुख्य हिस्सों में बांटा हुआ है। अगर कोई कारपेंटर की दुकान है तो वहाँ पे कोई अगर आप देखें कि वहाँ पे जनाब कोई बंदा जो है ऐसा भी हो सकता है कि जी जी चेयर्स की सिर्फ बाजू बनाने वाला है, कोई बंदा ऐसा है जो चेयर्स के सिर्फ कुशन बनाता है, कोई बंदा ऐसा है जो चेयर को जो है वो मुख्य हिस्सों को जो सिर्फ जोड़ने का काम करता है, या कोई ऐसा है जो कोई चेयर पे कोई पेंटिंग का काम करता है। तो आप देखें कि वो हमने उस एक ही को हमने मुख्तलिफ प्रोसेस में डिवाइड कर दिया, ठीक है। और कुछ जो है टेरिटोरियल जो है वो डिवीजन ऑफ लेबर है, वो हम ऐसा है कि कुछ कम्युनिटीज जो हैं या कुछ टाउन या कुछ लोग जो हैं वो किसी खास किस्म के काम के लिए मशहूर होते हैं या खास किस्म की प्रोडक्शन के लिए मशहूर होते हैं। जिस तरह हमारे यहाँ सियालकोट कहते हैं जी कि वहाँ पे जो है वो स्पोर्ट्स का सामान बेहतर तरीके से बनता है, या लेदर का सामान जो है वो बेहतर तरीके से बनता है। तो ये जो है वो टेरिटोरियल जो है वो डिवीजन ऑफ लेबर जो है वो हो सकती है। इसके बेनिफिट्स क्या हो सकते हैं, बेनिफिट्स ये हैं कि यकीनन इससे प्रोडक्टिविटी जो है वो इंक्रीज होती है, और प्रोडक्टिविटी से क्या है कि एक लिमिटेड टाइम पीरियड में आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें जो है वो प्रोड्यूस कर सकते हैं। और दूसरा इसका जो बेनिफिट होता है वो क्या है, वो डेक्सटरी और स्किल्स का वैरायटी डेवलप होती है, यानी कि आप देखें कि हर जो बंदा एक ही काम ज़्यादा अरसे तक वो कर रहा होता है तो उसमें एक लर्निंग कर्व डेवलप होती है, ठीक है, यानी कि एक बंदे ने एक बार मिस्टेक की, दूसरी बार की, तीसरी बार की, मगर वो आस्ते आस्ते उस मिस्टेक के ऊपर जो है वो काबू पा लेगा, और वो अब जो उसका ड्यूरेशन है, टाइम पीरियड है काम का, वो डिक्रीज हो जाएगा। तो इसको हम लर्निंग कर्व कहते हैं। जो पहले जो काम आधे घंटे में करता था वो बाद में 20 मिनट में 25 मिनट में करने लगा, 20 मिनट में करने लगा, और हो सकता है कि वो काम अगले आगे जाके 15 मिनट में वो कर ले, ठीक है। तो ये एक लर्निंग कर्व का कॉन्सेप्ट डेवलप होता है, जिससे वो स्किल्स उसके जो है वो क्या होते हैं, रिफाइन होते हैं, और वो ज्यादा बेहतर तरीके से एक बंदा जो है वो काम कर सकता है, ठीक है, यानी कि मास्टर्स डेवलप होते हैं ये। और दूसरा इंट्रोडक्शन ऑफ मशीनरी फैसिलिटेटेड, यानी मशीनरी जो है वो भी आप फैसिलिटेट करते हैं कि आपने कौन सी मशीनरी यूज़ करनी है और कहाँ यूज़ करनी है, और उसके बाद टाइम यकीन सेव होता है, और उसके बाद जो है वो टूल्स और उसके इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से भी होता है कि आप कौन से टूल्स कौन से लोगों को आपने जो है वो देने हैं, और कौन से टूल्स कौन से ग्रुप ने यूज़ करने हैं, ठीक है। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट में डाइवर्सिटी आती है, यानी मुख्तलिफ ऑक्यूपेशन या मुख्तलिफ स्पेशलिटीज के लोग जो है वो आप क्या नाम एम्प्लॉय करते हैं। उसके बाद आप अगर डिवीजन ऑफ लेबर है तो लार्ज स्केल प्रोडक्शन के लिए सबसे ज़्यादा बेहतर होता है, ठीक है, यानी आप अगर ज़्यादा चीज़ें बना रहे होते हैं तो ज़्यादा चीज़ों में हमें जो है वो ये इस तरह की चीज़ें जो है
डिवीजन ऑफ लेबर जो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से हमें सपोर्ट करती है, ठीक है। और एक प्रिंसिपल जो मैनेजमेंट में यूज होता है और वो है राइट मैन इन द राइट प्लेस, तो ये प्रिंसिपल जो है वो डिवीजन ऑफ लेबर के साथ ज़्यादा मैच करता है कि उसमें आप देखते हैं कि कौन सा बंदा है जिसके कौन से स्किल्स हैं और उसको कहाँ फिट करना है और उसको कहाँ जो है वो डेवलप करना है ज़्यादा, ठीक है। तो ये एक जो है वो काम हो सकता है। इसके डिसएडवांटेजेस क्या हैं, तो लोग बोर हो जाते हैं, यानी वो मोनोटोनी डेवलप होती है, ठीक है, यानी एक ही काम कर करके आप जो है वो थक जाते हैं। फिर दूसरा, ह्यूमन डेवलपमेंट जो खत्म हो जाती है, यानी जो स्किल वेराइटी है ना वो यूज नहीं होती, ठीक है। स्किल वेराइटी मैंने आप सिंपल एक ही सेट के स्किल्स जो यूज कर रहे होते हैं तो आप लोग जो है वो हमने जो है वो आप समझे कि खास एक ही काम के लोग बनाए हुए हैं, वो दूसरी जगहों पे रोटेट नहीं होते। यही वजह है कि हम जो है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में भी बेसिकली हम एक और टर्म यूज करते हैं, वो है जॉब रोटेशन की। हालांकि आजकल लोग कहते हैं कि जी लोगों को रोटेट कराना चाहिए जॉब को, ताकि एक बंदा जो है वो सिर्फ एक ही काम का ना हो, वो दूसरे ऑर्गेनाइजेशन के दूसरे कामों के अंदर भी जो है उसकी इन्वॉल्वमेंट हो, यानी उसकी जो ब्रेड्थ है वो बढ़ जाए, उसकी स्किल वेराइटी जो है वो डेवलप हो जाए, ठीक है। तो ये जो डिवीजन ऑफ लेबर है या स्पेशलाइजेशन है वो ह्यूमन डेवलपमेंट को बुनियादी तौर पर ख़त्म करती है, रिटार्ड करती है या उसको हैम्पर करती है। उसके बाद इंडस्ट्री डीह्यूमनाइज हो जाती है, ठीक है। इंडस्ट्री डीह्यूमनाइज होने से मुराद ये है कि आप लोगों को जो है वो मशीनों की तरह डील कर रहे होते हैं, ठीक है। और बाज़ का फैमिली लाइफ भी डिस्टर्ब होती है, बाज़ का जो है वो फैक्ट्री का जो सिस्टम है वो आपके लिए ख़तरनाक साबित हो जाता है, क्योंकि अगर आप एक ही मखसूस काम के बंदे हैं तो आप फिर उसी लेवल की ही फैक्ट्रीज में ही सेलेबल हैं, मार्केटेबल हैं, एम्प्लॉयबल हैं और उसके अलावा कहीं नहीं है। तो इस तरह लेबर की जो है वो क्या नाम है वो होती है कि उनकी उनका इस्तेहसाल होता है, ठीक है, उनका इस्तेहसाल होता है। और उसके बाद लोकलाइजेशन ऑफ इंडस्ट्रीज, एक टेरिटोरियल डिवीजन ऑफ लेबर का जो अगला सेंस है वो लोकलाइजेशन ऑफ इंडस्ट्रीज कि जी हम क्या करते हैं कि कुछ इलाकों में और ख़ास और रीजन्स जो हैं वो वहाँ पर आप समझें कि ख़ास किस्म के जो है वो इंडस्ट्रीज डेवलप होती है। मिसाल के तौर पर हैदराबाद जो है वो बैंगल्स के लिए ज़्यादा सूटेबल है, वहाँ पर बैंगल्स ज़्यादा बनती हैं, बनाई जाती हैं, क्योंकि वहाँ बैंगल्स बनाने वाले लेबर जो है वो ज़्यादा मौजूद है, ठीक है। और इस तरीके से मैंने जिस तरह सियालकोट को एग्जांपल दिया कि सियालकोट में वहाँ पे स्पोर्ट्स का सामान जो है ज़्यादा बेहतर बनता है तो वो वहाँ पे चीज़ें वो डेवलप होती हैं। शिकारपुर वो इस तरह के इलाके जो है वो वहाँ अचार के लिए मशहूर है, ठीक है, तो वहाँ वो चीज़ें ज़्यादा बनती हैं, ठीक है। लोकलाइजेशन की वजह क्या है, एक तो ये वजह हो सकती है कि जो वहाँ पे रॉ मटेरियल है वो मौजूद होता है और उसकी वजह से भी ये चीज़ें जो हैं वहाँ पर ही ज़्यादातर डेवलप होती हैं। दूसरी ये है कि पावर सोर्सेज जो हैं वो वहाँ नज़दीक होते हैं या मार्केट्स जो हैं वो वहाँ पे नज़दीक होती हैं, मौजूद होती हैं, या उस लेवल की लेबर जो है स्किल लेबर जो है वो उन विसिलिटीज में उन लोकलिटीज में मौजूद होती है, तो इस वजह से वहाँ पर वो इंडस्ट्रीज जो है वो डेवलप होती हैं। या ख़ास तौर पर कैपिटल मशीनरी या पैसा या फंडिंग जो है वो उन इलाकों के लिए मौजूद होती है, ठीक है। या पॉलिटिकल फैक्टर्स हैं, यानी कि गवर्नमेंट से इदारों ने उस खास किस्म की इंडस्ट्री को खास किस्म के इलाकों में जो है वो डेवलप किया हुआ होता है तो वहाँ पर भी वो चीज़ें डेवलप होती हैं। या कुछ रिलीजियस फैक्टर हैं, यानी कि एक खास कम्युनिटीज़ हैं जो कि एक खास इलाकों के अंदर रह रही हैं तो वहाँ पर भी उससे रिलेटेड जो है वो चीज़ें जो है वो वहाँ पर ही डेवलप होती हैं। मिसाल के तौर पर आप देखें कि हमारे यहाँ वादी कैलाश है, वहाँ पे कुछ जो है एक मखसूस रिलीजियस तबका जो वहाँ पे मौजूद होता है तो उनके इस्तेमाल की जो चीज़ें हैं वो वहीं पर ही ज़्यादातर बनती हैं, डेवलप होती हैं। और उस किस्म की जो कैप्स या वो जो लिबास वो वहाँ पे पहनते हैं तो वो वहीं पर ही ज़्यादातर डेवलप होता है, बनता है, बनाया जाता है, सेल किया जाता है, ठीक है। तो एक लिहाज से वो रिलीजियस और सोशल फैक्टर्स जो हैं वो भी इसके ऊपर असरदार होते हैं। तो फोर्थ जो फैक्टर है लैंड लेबर और के बाद जो है वो थर्ड जो है वो है कैपिटल का, ठीक है। कैपिटल की डेफिनेशन क्या है, कैपिटल की डेफिनेशन ये है कि इट रेफर्स टू द पार्ट ऑफ द मैन्स वेल्थ व्हिच इज यूज्ड टू प्रोड्यूसिंग फर्दर वेल्थ फॉर व्हिच यील्ड्स एन इनकम, ठीक है। यानी कैपिटल इट रेफर्स टू द वेल्थ ऑफ अ पीपल पर्सन,
यानी दौलत है वो इसको हम कहते हैं, पैसा जो आपके पास मौजूद है, जो दौलत आपके पास मौजूद है वो कैपिटल है. इट इज प्रोड्यूस मीन्स ऑफ प्रोडक्शन. ठीक है, अनलाइक द लैंड व्हिच इज अ गिफ्ट बाय द नेचर, कैपिटल इज अ रिसोर्स व्हिच हैज बीन प्रोड्यूस्ड बाय द पीपल एंड इट इज बीइंग यूज्ड फॉर द प्रोडक्शन. सही है, एंड इट इज ऑल द प्लांट्स, मशीनरी, टूल, एक्सेसरीज एंड रॉ मटेरियल स्टॉक एंड द मनी अवेलेबल टू यू इज इंक्लूडेड इन द कैपिटल. राइट, जैसा हमने कहा कि लैंड इज नॉट अ कैपिटल. ओके, लैंड इज नॉट रिकॉर्डेड एज अ कैपिटल बिकॉज इट हैज बीन प्रोवाइडेड बाय द नेचर एंड फ्री ऑफ कॉस्ट, वेयर द कैपिटल इज अ मैन मेड. दिस इज द डिफरेंस बिटवीन द लैंड एंड द कैपिटल. इट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द लैंड एंड द कैपिटल. सो लैंड इज अ फ्री एंड इट इज प्रोवाइडेड बाय द नेचर, वेयर द कैपिटल इज अ मैन मेड थिंग. इट इज नॉट प्रोवाइडेड बाय someone else, but it is provided by, it is produced means of the production, right? And secondly, land is a permanent thing and the capital is a perishable. In all the equipment, the machinery has a depreciable value. Okay, and they perish with the passage of the time due to the rust, due to the obsoleteness of the technology, and due to some other factor, whereas the land is a permanent thing. It cannot be perished, it cannot be destroyed, right? Okay, the capital is mobile and land has no mobility. Capital can be moved from one place to another place, and it has as a place utility, where the land is immobile. Land cannot be moved from one geographical area to another geographical area, right? And fourth one is capital can be increased. Well, the land is a fixed. You can purchase more and more pieces of the machine, tool and equipment, and you can earn more money and you can develop more wealth. Where the land as a whole is a fixed thing. Yes, you can, as an owner, you can purchase more land, but overall, land cannot be increased in size. Because as a planet, the scope and the size of the land is fixed. Right? Income from the capital is uniform. Rent of land varies because we discussed earlier that the one piece of land is not equivalent of another piece of land with regard to its fertility or its value. It is different. It is different from each other. So, however, more or less, the rent being provided by a particular set of the capital or the equipment or the machinery is uniform. Okay, it has some sort of the similarity, whereas the land is not. What is the importance of the capital? Why the capital is important as a resource, as a factor of production? So, capital goods are necessary for the production. Because the capital goods are goods which are used to produce more goods and services, right? People traditionally use tools for the farming, etc. It is not the one today's industrial era when we use the machinery, but there had been some sort of the tool which had been used in farming and hunting, etc. So those were also the capital goods of that time. Okay, so capital provides employment at two stages: one, when the capital goods are being produced, and second, when these are employed in the production. So the, when there are the factories where the capital goods are provided are being produced or manufactured, say heavy industries of the Tesla, what does it do? Manufactures heavy machinery, and that heavy machinery is used in factories, in mills, and in some other firms. And when it is used to produce more goods and services out of that, so those factories also they provide employment to the people. When the production of the capital goods is taking place, and when those capital goods once produced in the markets are employed in other factories, it also creates some sort of the employment, right? So, because we need some people
some technicians and to manage and to run these capital machineries and the goods. What is the definition of capital formation? Capital formation is a process in which we increase the stock of a real capital, okay, making more capital goods. It is machinery, food, and factories. So capital formation is a process through which you develop, you enhance the stock of real capital by creating more goods, more machinery, more factories, more tools, and it means you are creating the scope and you are creating the size of the capital, right? When you invest heavily in industry development, and when you give you your country is establishing more industries, it means you are creating more capital. Okay, so this is the capital formation. Capital formation has a link with the economic development, because economic development cannot take place without the accumulation of the capital resources, and the formation of the capital and development of the industry and employment of the machinery, factories, and tools into the production process. So we cannot develop economically without developing our capital. So building up the dams, factories, and agriculture tools is one way to form the capital and to enhance and accumulate the capital. So there are some stages of the capital formation. First stage is the creation of savings. And then second stage is the mobilization of savings. And then third stage is the investment of the savings. So as we defined earlier, the capital is a wealth, okay? So wealth has a link with the income, okay? So once we generate an income, because we engage in activities in which we generate more revenue than the expenses, so it results into an income. when we save that income and save that income, say for example we deposit our income into a bank, and what do the banks do? Banks collect the savings from the different people and then mobilize those savings. In the process of the mobilization, what do? They give loans to other people, and those people taking loans from our savings through the banks perform as an intermediary. So those savings are then invested and utilized in the creation of the capital, because the person who takes loan from the bank, then he or she invests into a factory or industry or something else, right? So that is one way to understand how we develop the wealth. Are you understanding, please? So first we discuss what is the creation of saving. सर जो अस फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन पढ़ो है जा चार पार्ट्स चार वे चार ही वे इंडिपेंडेंट हुंदा है या वे डिपेंडेंट भी हुंदा है लैंड बाय लेबर्स बाय देखें ये तीन वे जो है बुनियादी तौर पर इंडिपेंडेंट है मतलब जो लैंड लेबर और कैपिटल है ठीक है मगर जो फोर्थ वे है एंटरप्रेन्योर का वो क्या करता है तीनों चारों को जो है वो क्या करता है कोऑर्डिनेट करता है उनको एक जगह पे ले आता है तभी जाके प्रोडक्शन प्रोसेस डेवलप होता है ठीक है मिसाल के तौर पर अगर आपने एक फैक्ट्री लगानी है ठीक है तो आप फैक्ट्री में क्या करते हो आप एंटरप्रेन्योर बन गए आपने एक फैक्ट्री लगाई तो आपने लैंड भी आपने हासिल की आपने लेबर भी हासिल की और आपने कैपिटल भी हासिल की तो तीनों चारों चीजों जब कंबाइन होती है चारों चीजें
तो तब जाके वो काम करते हैं। वैसे तो इंडिपेंडेंट होती है, मगर एक प्रोडक्शन प्रोसेस में ये चारों चीजें कंबाइंड मतलब और कोऑर्डिनेटेड वे में काम करती हैं, एक नेटवर्क की सूरत में काम करती हैं, तभी एक प्रोडक्शन प्रोसेस जो है। जी अच्छा, सर में आई को नहीं हुआ? जी जी सर जी, बताओ को क्वेश्चन। ओके थैंक यू बाबा। ओके ओके थैंक यू सर।